सत श्री अकाल जी पंजाब हरियाणा हिमाचल तुसी देख रहे हो मैं हाँ थोड़े नाल परमवीर सिंगौलक ते लैके हाजिर हाँ गुड मॉर्निंग पंजाब। सब तो पहला गल करांगे अज की वहम खबर की कोटपुरा गोलीकांड मामले च हाई कोर्ट वालों दिते फैसले तो सिख जथेबंदियां नाराज ने। तुहानू दस दईए कि फैसले के रोस वजो अज कोटकपुरा च भाई रणजीत सिंह की प्रधानगी हेठ साड़ियां जाणगियां फैसले दियां कापियां ऐलान किया गया सीगा सिख जथेबंदियां वालों सिख आगुआं वालों कि 30 जो अप्रैल है 30 अप्रैल नूं कोटकपुरा चौंक दे विच गोलीकांड जांच दीआं कापियां साड़ियां जाणगियां ते अज ओह दिन आ चुक्या ते भाई रणजीत सिंह दी प्रधानगी हेठ कापियां साड़ियां जाणगियां। जो बेअदबी जो गोलीकांड मामला है उसे नूं लैके जो जांच मामले विच हाई कोर्ट वल्लों फैसला आया है हाई कोर्ट दे फैसले खिलाफ नाराजगी जाहर कीती है सिख आगुआं ने। देवानंद साडे पत्रकार साहब नाल जुड़ चुके ने। जी देवानंद, अज दिन वो आ चुक्या है 30 तरीक का समा जो है मुकर्र किया गया सीगा कि हाई कोर्ट का जो फैसला आया गोलीकांड मामले की जांच दे विच जो खारज की गई है रिपोर्ट उसे नूं लैके उस दीआं कापियां साड़ियां जाणगियां की लगता है किहड़े किहड़े अज सिख आगू जो ने वह शामिल होणगे? बिल्कुल परमदास जी, क्योंकि अज कापियां उसे साड़ियां जाणियां उसे जगह जिथे की पहला कोटपुरा फायरिंग जिहड़ी हुई सी जिहड़ी घटना वापरी सी उत्थे सारे सिख जथेबंदियां चाहे ਸੁਖਵਾਲ ਖਹਿਰਾ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਹੋਰ ਆਗੂ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੀ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪਰਮ ਰੋਸ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਫ਼ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਬੈਕਵਰਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਰੋਸ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ 4 ਸਾਲ ਬੀਤ ਕੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਲਈ ਉਡੀਕ ਕਰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਫ਼ ਹੈ ਜੀਓ ਦੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੁਐਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੋਲ ਲਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਨਸਾਫ਼ ਆ ਉਹ ਕਦ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਕਾਪੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਅਤੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਆ MLA ਸੁਖਪਾਲ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਕਾਫ਼ੀ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਜਿੱਥੇ ਮੁੰਡੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਆਏ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਰੋਸ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਜੀ ਦੇਵਨਾ, ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਿਆਸੀ ਆਗੂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਆਉਣਗੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਸਭ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸਤ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮ ਦੱਸ ਰਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਅਦਬੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੇਸ ਦੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੇਵਨਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਧਰਨਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਜਥੇਬੰਦੀ ਲਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਵਿਰੋਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜੋ ਮਾਮਲਾ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦਾ ਇਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋ ਕੇ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੱਸ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸੀ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਦੰਦ ਕੱਸਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਦੱਸ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੇਟਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਿਓ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕਾਫ਼ੀ ਰੋਸ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸਿਆਸਤ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਦਾ ਮੁੰਡਾ ਬੇਟਾ ਗਵਾਇਆ ਜਾਂ ਬੱਚਾ ਗਵਾਇਆ ਉਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕਾਫ਼ੀ ਰੋਸ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਬੈਠੇ ਸੀ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਤੇ ਬੇਟਾ ਨਾ ਮਾਰੇ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੋਰਟ ਬਹਿਬਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ। 129 ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਪਰਮ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਸੀ ਉਹਦਾ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਹੋਇਆ, ਹਵਾਈ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਈ ਤੇ ਕਈ ਲੋਕ ਰਹਿਣੇ ਵਜੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਰੋਸ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਟਕਪੁਰਾ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਪੱਤੀ ਲਚੋਗਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ, ਲੋਕ ਸਭਾ ਦਾ ਡੈਮ ਸੀ ਉਹਦੇ ਲੋਕ ਸੈਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਹਿਣਾ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਘਰ ਰੋਸ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਚਲਾਤੀ ਉਹਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਜੀਤ ਨਹੀਂ ਗਈ ਨਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੇ ਪਾਏਗੀ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਵਾਨੰਦ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਅਹਿਮ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜੋ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ ਜੋ ਖਾਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਰਿਪੋਰਟ ਉਸੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖ ਜੋ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫ਼ੀ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕੋਟਕਪੁਰਾ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲੇ ਦੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਸਾੜੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੀ, ਕਪਤਾਨੀ ਘੇਰਾਬੰਦੀ 'ਚ ਇਕੱਲਾ ਸਿੱਧੂ, CM ਕੈਪਟਨ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਆਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਿਚਾਲੇ ਵਿਧਾਇਕ ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਪਣੇ CM ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਕੈਪਟਨ ਦੀ ਆਪਸੀ ਜੋ ਖਿੱਚੋਤਾਣ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਧਰਮਸੋਤ ਦਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਤਿੱਖਾ ਸ਼ਬਦੀ ਹਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਸਿੱਧੂ ਬੌਸ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾ ਲੈਣ।
बेअदबी मामले नूं लैके 2015 च क्यों नहीं कुछ बोले सिद्धू। सिद्धू खिलाफ कैप्टन की बयानबाजी नूं दस्या जा रहा सही। तो उधर जेकर उद्योगिक वणज मंत्री की गल की जाए तो सुंदर शाम अरोड़ा ने भी नवजोत सिद्धू नूं नसीहत दिती है। कैप्टन संबंधी जे कोई नाराजगी है तो सोनिया गांधी नाल गल करन सिद्धू। यह कहना है सुंदर शाम अरोड़ा का, पार्टी का अक्स खराब कर रहे हैं सिद्धू, सीएम कैप्टन नाल पार्टी पूरी तरह मजबूत है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने करेक्ट किया, सही किया। रोज रोज से भाई आ, मैं अच्छा नहीं हूँ, हमारी पार्टी अच्छी नहीं है। जो अच्छी पार्टी उसमें जाकर के चले जाओ या अपनी पार्टी बना लो, अगर हमें अच्छी नहीं है फिर उसके बाद इलेक्शन लड़ने का भरम है। जे सिंह की तरह आप मेरे साथ लड़ लेना, फिर पता चल जाएगा कौन कितने पानी में है। ये हले साड़ी पार्टी के नुमाइंदे है, बकायदा तौर पर MLA ने कांग्रेस पार्टी के नवजोत सिद्धू जी। पर हाँ, जदों भी कुछ बोलना हो, पार्टी प्लेटफार्म होंगे ने अलग अलग, उन्होंने बोलना चाहिए। इदा ओपन जा ओपन च जाके कुछ ना कुछ कमेंट देने ते पार्टी नू डैमेज करना, ये चंगी गल नहीं है। अगर कोई सिद्धू साहब के मन च मंशा है तो उन्होंने पार्टी प्लेटफार्म से जाके गल करनी चाहिए है, ना कि बार बार कोई सोशल मीडिया से जाके। मेरा तक ये कहना है कि अगर असी मुख्यमंत्री के अगेंस्ट कोई गल करते हैं तो सीधी साड़ी जी पार्टी प्रेजिडेंट है सोनिया गांधी उन्होंने जाती है, और ये उन्होंने ये चाहिए पार्टी प्लेटफार्म से जाके गल कर। और अज भी सारी जी कांग्रेस पार्टी है मानयोग मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के नाल डट के खड़ी है। नहीं देखो, जी नवजोत सिद्धू जी की गल आ जां कैप सीएम साहब की गल आ, ये वैसे तो देखो परिवार के बह के जरा फैमिली के बह के अपना करना चाहिए आ, क्यों पार्टी एक परिवार होंगी। जे कोई गिला शिकवा कोई भी अपना सीएम साहब के कोल जाके वो कर सकते, उन्होंने नवजोत सिद्धू तो बगैर होर बहुत बंदे कई जड़े सीएम साहब तो इन्ने फायदे लैके सब कुछ करके और अज सीएम साहब के खिलाफ जरा बोलते, जदों की जे परिवार से कहीं माड़ा टाइम को आए ना कोई योजा समा आता तो उदों परिवार के मुखी के नाल खड़े होना अपना फर्ज बनता। तो मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जी मीडिया के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू तो बाद वक्त प्रतिक्रम सामने आ रहे हैं। कांग्रेसी विधायक प्रगट सिंह नाल भी इस मुद्दे पर खास गलबात की गई है। तो इस ही कांग्रेसी आगू जो नवतेज सिंह चीमा ने, उन्होंने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। सर मौजूद ने MLA प्रगट सिंह जी। प्रगट जी, किवें वेखदे हो तुसीं इह समीकरण बनते हुए 2022 दे विच विधानसभा चोणां ने, उस तो पहला कांग्रेस दे विच इहो जी जिहड़ी की है सिचुएशन खराब हुंदी नज़र आ रही है कि जिहड़े पार्टी दे तमाम लोग ने, कुछ लोगों का कहना है कि पार्टी दे विच इनडिसिप्लिन क्रिएट हो रहा है। उत्थे ही पंजाब दे जिहड़े मुख्यमंत्री ने उन्हां वल्लों वी बयानबाजी जिहड़ी की हुण सामने आ रही है, जिहड़ी की पहला काफ़ी चुप सीगे, की लगदा तुहानूं की समीकरण बन रहे ने? नहीं देखो, इदां दी कोई गल नहीं है। देखो मैनू ऐ लगता हुंदा, देखो जे कैप्टन अमरिंदर सिंह जी नूं भी इदां दा बयान नहीं देना चाहीदा। देखो एंड ऑफ द डे चाहे नवजोत सिंह सिद्धू कैप्टन अमरिंदर सिंह दे वध तों वध जे खिलाफ लड़ भी लवे, उहदे नाल जिहड़ियां बेअदबियां दे इशू हैगे जां होर इशू आ उहनां नूं इंसाफ मिल जूगा। ये तो बेसिकली एक साइड ट्रैक वाली गल है जिहड़ी कि सानू नहीं करनी चाहीदी। सानू किसी भी पार्टी प्लेटफॉर्म तो यह गल नहीं करनी चाहीदी, गल तो इशू की हैगी आ, इशू तो सानू गल करनी चाहीदी आ, साडे सारे लीडरां नू भी करनी चाहीदी। हुंदा की आ जदों कितें बैठ के डिस्कशन नहीं हुंदी, उहदा आउटकम नहीं हुंदा, तो कितें हौली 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 फिर वह पब्लिक दे विच जाण लग पैंदी है, क्योंकि पब्लिक दे पब्लिक जिहड़े आ लोकी सानू पुछदे आ। तो मतलब कि जिस तरीके नाल नवजोत सिंह सिद्धू बयानबाजी पब्लिकली कर रहे हैं, तुसीं उस चीज़ नू जस्टिफाई कर दिओ? नहीं नहीं, मैं ये नहीं कहिंदा, मैं कहिंदा भी जदों इदां दी गल नहीं किसे सिरे चंडी लगदी तां फिर एंड ऑफ द डे फिर पब्लिक दे विच तां जाणा ही पऊगा, क्योंकि पब्लिक ने ही सानू चुणिया हैगा। पर जदों उदों पहलां इनडिसिप्लिन उदों हुंदा जदों बेसिकली पार्टी प्लेटफॉर्म ते जिहड़ी गल आ उस लैवल दी नहीं कीती जांदी। कहा जा सकदा कि सबर दा बांध टुट गया। मैं तां ये कहिंदा हुंदा कि जिहड़ी बेसिकली पार्टियां दा इंटरनल सिस्टम आ उह डेमोक्रेसी जिहड़ी हौली हौली खत्म हो गई उहदा ही नुकसान हैगा, जिहदे करके सारियां जिहड़ियां समस्यावां आ रहियां हैगियां। पार्टी दी की कहना चाहोगे, मशीनरी जिहड़ी की आ उह ठीक नहीं है, पार्टी दे विच फंक्शनिंग ठीक नहीं चल रही? मैं ये नहीं कहिंदा, मैं तां ये गल करदा कि जिन्ना चिर असीं रीयल इशू नूं फड़दे नहीं है,
जो रीयल इशू की गल करा उस नवजोत सिद्धू की या कैप्टन अमरिंदर सिंह की कोई गल नहीं हैगी अल्टीमेटली तो आप जस्टिस डिलीवर कराने की गल हैगी जस्टिस डिलीवर स्टेट ने करा हों तो स्टेट न बेसिकली स्टेट का यह फर्ज बनता कि उन्होंने जी जस्टिस की डिलीवरी दे दे तक जो जो भी उन्होंने करना पैदा हैगा ग्राउंड रियलिटी के जोड़े इशू आच करके तो पहरा देने की जरूरत हैगी है नहीं लगता जी बयानबाजी चल रही है वह कोई 2022 की चोणों के उत्ते फर्क पो क्योंकि जेकर गल की रहे तो हर पार्टी वालों जोड़ा कि अपनी तैयारी की जा रही है कांग्रेस वालों कहा जा रहा है कि हम दोबारा तो एक बार कैप्टन अमरिंदर सिंह के चेहरे पर जोड़ा कि है इन्हों का उन्होंने लीडर बना के जोड़ा कि है दोबारा चोन लड़ी जाऊगी नहीं देखो असी करैक्ट कर लीए तो अलग गल हैगी अज वो गल नहीं हैगी सानू करैक्शन की जरूरत हैगी 8-9 महीने का समा है जे यदी करैक्शन हो जाती है तो फिर भावें असी बैटर रिजल्ट जोड़े वह आस रख सकते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह के सिर पर चोणा नहीं लड़ी जा सकती अज की तरीक क्योंकि यह भी नहीं है कि असी 8-10 महीनों बदलाव नहीं लिया सकते बदलाव लिया सकते हैं बट एट द सेम टाइम अज की जो सिचुएशन हैगी सू इंपरूवमेंट की जरूरत हैगी एम एल ए साहब उ सवाल है हजे भी कि परसन चेंज करना या परसनैलिटी कैप्टन अमरिंदर सिंह जी लीडर मान के चोन लड़नी चाहिए है वह चेंज करना चाहिए या फिर उन्होंने अपने आप में चेंज करना चाहिए नहीं देखो गल देखो अमरिंदर सिंह जी की बेसिकली क्वालिटी तो हैगी देखो दो चीज़ा होंगे एक होंगी तुहाडी कपैसिटी कपैसिटी तो हैगी डिलीवरी करना ना करना वो तुहाडे ते डिपेंड करता फिर वो तुहाडी नीयत ते डिपेंड करता भी तुसी वो करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते पहला नहीं किया हुण नहीं किया तो मतलब तुम कहते हो कि मतलब कुछ ना कुछ कमी रही है नहीं रही है मैं तो कदों कहना रही उन्होंने लिए यह भी कहा जाता है कि जो उन्होंने कोई जिम्मेवारी दी जाती है तो उस जिम्मेवारी तो ही भजते हैं तो हजे तक उन्होंने लिए अचीवमेंट के नाते उन्होंने को कुछ भी नहीं है वो तो नवजोत सिद्धू दस सकता मैं तो नहीं दस सकता बट ओवरऑल जी गल हैगी अज की तरीक के यही आ भी हाँ भी इशू तो है जो असं कही भी ये इशू नहीं है असं ये भी नहीं पब्लिक कह सकते क्योंकि जे कोई लीडर इदा की गल करता भी है मैं लगता है इस गल तो गुरेज करना नवजोत सिंह सिद्धू वालों की जाती थी लेकिन हुण कैप्टन अमरिंदर सिंह वालों भी जिहड़ी अपनी चुप्पी तोड़ी गई है ये देखो जिहड़ी पार्टी परिवार हुंदा आ वो पार्टी दे विच अंदर बह के आपां गल कर लैणी चाहीदी ना कि पब्लिकली जां प्रेस दे विच जाइए ये जिहड़ा इनडिसिप्लिन जिहड़ा आ उह किसे नूं नहीं करना चाहीदा ये कोई गल सी कोई सी अपने सीएम साढ़े बॉस आ उन्हां नाल अंदर बह के जां उन्हां नाल गलबात करके आपां उह मसले दा हल किसी तक जा सकते हैं जे कोर्ट का फैसला आ ही गया मानयोग हाई कोर्ट का वह अगला देखो भी आपां उत्ते की रणनीति तैयार कर सकते हैं भी जिहड़ा ये दोषी जिहड़े आ ये बच ना सकन चीमा साहब जो तुसी भी मानते हो कि इनडिसिप्लिन जिहड़ा किया गया नवजोत सिंह सिद्धू वालों तो उस तो बाद पार्टी का हर बंदा ये चीज़ मानता है तो फिर पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जिहड़े कि तुहाडे लीडर भी ने उन्होंने डिफेंड तुहाडे वालों क्यों नहीं किया जा रहा तुहाडे वालों क्यों नहीं कुछ एक्शन की डिसिप्लिनरी एक्शन की मांग की जाती नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ नहीं डिफेंड करते सारी जो कोई गल होंगी कोई भी सीएम आ साडे सीएम नूं देखो डिफेंड करना वैसे भी साडा फर्ज है और सीएम साहब जिहड़ा पंजाब नूं अज देखो इन्ने माड़े हालातों के भी पंजाब नूं चला रहे आ ये तो सारे जिहड़े मिनिस्टर आ एम एल ए उन्हां सारिआं डिफेंड करना बनता जी नहीं लेकिन कोई डिसिप्लिनरी एक्शन की मांग कोई की जाए तुहाडे वल्लों क्यों नहीं की गई नहीं ये तो देखो साढ़े सूबा प्रधान सुनील जाखड़ जी ने देखना आ जां हाईकमांड ने देखना उन्होंने सारा उन्होंने नॉलेज दे विच आ वो आपे फैसला करनगे जो हुण नवजोत सिंह सिद्धू की पोजीशन किवें वेखदे तुसीं पंजाब दी सियासत दे विच नहीं साढ़े मानयोग एम एल ए साहब आ पोजीशन वधिया उन्हां दी ठीक आ कोई उन्हां ते नहीं भी साढ़े पार्टी दे एम एल ए आ ते ओह साढ़े साथी कलीग आ कैमरामैन धर्मवीर दे नाल अनमोल गुलाटी जी मीडिया चंडीगढ़ तो गल करते हैं सुखबीर सिंह बादल की लंबी थाने च सुखबीर बादल खिलाफ मामला दर्ज किया गया तुहानू दस दिए कोरोना नियमों की उलंघना करके यह मामला दर्ज किया गया रॉबिन बराड जो ने उन्होंने एस ओ आई का प्रधान बनाया गया है इस दौरान एक कट होया सीगा ते सुखबीर सिंह बादल की रिहायश विखे जो बराड सीगे वह आशीर्वाद लैन गए सीगे ते उत्थे जो है सैकड़े लोगों तो वध दा इकट्ठ सीगा ते पुलिस ने कार्रवाई करदियां सुखबीर सिंह बादल सने सैकड़े लोगों से मामला दर्ज किया ते सीएम कैप्टन ने केंद्रीय किरत मंत्री नूं चिट्ठी लिखी है सीएम कैप्टन ने
केंद्रीय किरत मंत्री संतोष कुमार गंगवार को एक पत्र जारी किया है। सनती कामिया लई मुफ्त वैक्सीन की मांग की गई है। 18 तो 45 तक के जो रजिस्टर्ड लाभपात्रियों इसका लाभ मिलेगा। केंद्र नू सनती कामिया लई मुफ्त वैक्सीनेशन देने की इस पत्र दे विच मांग की गई है। सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू का वड्डा बयान सामने आया। तो दस दिए कि उन्होंने पंजाब नू केंद्र नहीं भेज रही वैक्सीन, यह इल्जाम लगाया केंद्र सरकार के उत्ते। 1 मई तो 18 तो वध उम्र वालों वैक्सीनेशन के आसार घट ने, पंजाब च वैक्सीनेशन पहुंचने की संभावना बहुत घट है, यह कहना है सेहत मंत्री का। वैक्सीन की बात है, जिसने इसको रोकना है वो भी हमारे को पूरी मात्रा में शेड्यूल के हिसाब से नहीं मिल रही, बड़ी कम मिल रही है। उसी कारण हमारा जो काम है उसमें बहुत सारी रुकावटें आ रही हैं। हमारे पास स्टाफ है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमने सेंटर बना रखे हैं, प्लस हम कैंप्स लगा रहे हैं, लेकिन जेकर हमारे पास वैक्सीन पूरी आ जाए तो हम सारे लोगों को वैक्सीन करके तो हमें इससे काफ़ी मैं कहता हूँ निजात पा सकते हैं। हमारे पास वैक्सीन हुई तो भी लगाएंगे, अगर होएगी तो कैसे लगा देंगे। तो उधर वैक्सीन नू लेके पंजाब च सियासत भी शुरू हो गई है, जिथे सेहत मंत्री बलबीर सिद्धू ने वैक्सीन नू लेके चिंता जाहिर की है, उत्थे ही विरोधियों ने इस मामले नू लेके सूबा सरकार ते निशाने साधे। कोरोना वायरस की वैक्सीन लेके पंजाब के सेहत विभाग की तैयारियां तो मुकम्मल ने, पर दूजे पासे पंजाब के सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू का बयान सामने आया है कि हालात बहुत गंभीर ने। उन्होंने कहा कि पंजाब नू केंद्र की सरकार ने हाले तक कोरोना की खुराक नहीं भेजी। जेकर यही हालात रहे तो 1 मई नू 18 साल तो वध उम्र वालों के लगन वाली वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में देरी हो सकती है। सेहत मंत्री ने कहा कि जेकर खेप की सप्लाई नहीं हुई तो वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू नहीं कर पाएंगे। वैक्सीन की बात है, जिसने इसको रोकना है वो भी हमारे को पूरी मात्रा में शेड्यूल के हिसाब से नहीं मिल रही, बड़ी कम मिल रही है। उसी कारण हमारा जो काम है उसमें बहुत सारी रुकावटें आ रही हैं। हमारे पास वैक्सीन हुई तो भी लगाएंगे, अगर होएगी तो कैसे लगा देंगे। पंजाब दे विच कोरोना लगातार पैर पसारता जा रहा है। 24 घंटिया विच कोविड के 6472 नवे केस सामने आए ने। मरन वाले की गिनती विच भी वाधा होया है। 24 घंटिया विच 142 की तो जान जा चुकी है। हुण तक पंजाब विच 8772 की मौत हो चुकी है। जेकर गल रिकवरी रेट की करिए 5272 मरीज ठीक होकर अपने घरों वापस भर चुके ने। एक्टिव केसा की गिनती 53426 दसी जा रही है। सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू के बयान से सरकार चिंता विच है। विरोधी धिर भी पंजाब विच बने हालात से चिंता जाहिर कर रही ने, क्योंकि वैक्सीन की मुहिम विच खेप का नाम मिलना एक वड्डी सरदर्दी है। जे पिछों इंजैक्शन नहीं आउणगे तो आपां वैक्सीनेशन पंजाब सरकार भी किवें करा सकती है। ये सेंटर की बहुत वड्डी गलती है, पंजाब दे नाल इस तरह नहीं किया जाना चाहिए। पहला आप दे देशां दे लोकां नूं वैक्सीनेशन देंदे, जिहड़ी ऑक्सीजन बाहर दित्ती इत्थे रख दे। कैप्टन सरकार नूं बेनती करना चाहुंदा कि पंजाब च हाहाकार मची हुई है, लाशां दे ढेर लग रहे हैं। कैप्टन साहब बेनती है कि तुसीं आप दीआं अंदरूनी लड़ाइयां पार्टियां छड्ड के पंजाब वल ध्यान दिओ। मैं पुछना चाहना कैप्टन अमरिंदर सिंह दी सरकार नूं कि केंद्र सरकार ने 290 वेंटीलेटर तुसीं तुहानूं भेजे सन, एक साल हो गया वो वेंटीलेटर का इस्तेमाल क्यों नहीं होया? जिथे तुहाडे ऑलरेडी वेंटीलेटर तुहाडे हस्पतालां च सीगे उन्हां नूं वेंटीलेटर चलाउण वास्ते तुहाडे कोल मुलाजम है नहीं गे। कैप्टन साहब जागो, जागो कैप्टन साहब, पंजाब दी जनता तुहाडे कोल जवाब मंगदी है, जागो। हालात गंभीर ने। वैक्सीन नूं लैके पंजाब दी सरकार पहलां वी कई बार केंद्र नूं जाणू करवा चुकी है, क्योंकि एक पासे ऑक्सीजन दी घाट ते दूजे पासे कोरोना तों बचण लई वैक्सीन दी घाट ते कौण जिम्मेवार है, सवाल लगातार बरकरार है। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया। एक पासे कोरोना करके ऑक्सीजन की मारामारी हो रही है, तो दूजे पासे दिल्ली सिख गुरद्वारा मैनेजमेंट कमेटी वालों पहल करदियां दिल्ली च मुफ्त ऑक्सीजन की सेवा दी जा रही है। जाहिर है कि इस नाल कई जो लोग ने उन्हां दियां जिंदगियां बच रही ने।
तस्वीरां तुसी देख रहे हो कि गड्डियां दे विच किवें दिल्ली कमेटी वालों ऑक्सीजन मुहैया करवाई जा रही है, क्योंकि करोना काल दे विच लगातार ऑक्सीजन की देश भर दे विच घाट दिखाई दे रही है। इस विचाले श्रोमणी जो कमेटी है, दिल्ली सिख गुरद्वारा मैनेजमेंट कमेटी है, वह अगे आई है। हालांकि मनजिंदर सिंह सिरसा वालों पहलकदमी के आधार के उत्ते यह जो उपराला है वह किया जा रहा है। हालांकि जेकर गल की जाए लंगर की, तो जो पॉजिटिव मरीज ने जो घरों नहीं बाहर निकल सकते उन्होंने लंगर भी मुहैया करवाया जा रहा है। यह तस्वीर तुम देख सकते हो, यह ऑक्सीजन दस्वीर ने जो कि यह दिल्ली च लगाया गया है। हालांकि ऑक्सीजन की घाट के चलद कितने ना कि कालाबाजारी भी देखने मिल रही है, कालाबाजारी भी सामने आ रही है ऑक्सीजन की। कई लोग 600-700 का सिलेंडर 15-15 हज़ार 18-18 हज़ार के वेच रहे हैं, जो कि लगातार खबर सामने आ रही। इसन लैके कितना कि सेहत विभाग भी चिंतित है, तो सख्त कार्रवाई की मांग की जा रही है। इसे लैके तस्वीर तुम देख सकते हो जो दिल्ली दियां ने, यह दिल्ली कमेटी है उस वालों पहलकदमी है की जा रही है। सो वड्डी खबर का रुख करते हैं, श्री मुक्तसर साहब के नेड़े पिंड सोहनगढ़ च अग लगन कारण 250 दरखत सड़ के सुआह हो चुके ने। सोहनगढ़ नैचुरल फार्म च लगी है भयानक अग। ये तस्वीर तुम देख सकते हो, जीव जंतु भी सड़े ने। खेतों चो आई अग ने 5 साल की मेहनत से पानी फेर दिता है। सड़न वाले रुखा च नींबू, सिंबल, पपीता, अंब ते बेर सने कई रुख सन। श्री मुक्तसर साहब की घटना दसी जा रही है, जिथे कि सोहनगढ़। देवानंद साढ़े पत्रकार साल जुड़ चुके हैं। जी देवानंद, ये अग लगन का कारण की दसिया जा रहा है? 250 के करीब दरखत भी सड़ गए ने, बूटे भी सड़ गए ने, ते नाल जीव जंतु भी सड़े ने। फलदार बूटे से वो भी सड़के सुआ गए, तो बिच नाल ही जेड़े कोई जीव जंतु जी, क्योंकि बहुत माड़ी घटना है। क्योंकि उसे एक इन्नी मेहनत नाल जिहड़ा किसान है जिहड़ा उसे फसल लगा है, तो फलदार बूटे लगा, तो लेकिन उसकी जी फसल से पानी फिर जाता है। इस करके जिहड़ा नुकसान है वह काफ़ी हो चुका है, तो उन्होंने उम्मीद है कि सरकार कुछ ना कुछ ऐसा बनाया जो मुआवजा दिता जाए, क्योंकि फलदार बूटे से मतलब मेहनत लाए थे, जिसे रखा गया करके सुआ गई जी। गल जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद देवाना, तुसी आम जानकारी दी। सो दर्शकों नूं दस दिए कि सोहनगढ़ जो नैचुरल फार्म है उस च भयानक अग लगी है। नैचुरली तरीके दे नाल इत्थे बूटे जो है वह लगाए गए सीगे, फलां दे लगाए गए सीगे, ते नाल जो सब्जियां सीगियां वह भी लगाईआं गईआं सीगियां। सो खबरों का सिलसिला इसे तरह जारी है, तुसी देखते रहो जी पंजाब हरियाणा हिमाचल। सत श्री अकाल। We'll be right back.